तो ये बीजेपी का लड़का तीनों मूल का घर में तीनों मूल का लड़का बीजेपी का घर में हमारा सोजापुरी भाषा देखता बात बोल छी ना ये मोर बेटा तोर बेटी से तो हो तोर बेटा मोर बेटा से तो बियाह हो मालिक की थोड़ा बड़ा सोजापुरी भागा तोर घंटा गुंटी देख बोलता करते परंपरा अभी बीजेपी और तीनों को बहुत भरोसा है इसीलिए बीजेपी का बेटा तीनों मुंड का घर में तीनों मुंड का बेटा बीजेपी का घर में और मोदी और ममता अभी हो गया है समझी और समझन संधि समझन और संधि समझन होने के बाद क्या होता है ये संधि का बेटा और समन का बेटा तो क्या हो जाता है ये उसका सन बाप ये उसका माँ तो अभी देखिएगा सन बेटा सब घूमता है आगे बोलता है सनमा वोट दुआ हो गए कोई तो आगे बोलेगा सन बापा वोट दुआ हो गए तो सनमा पर सन्मा का चक्कर में मत पड़िएगा न संधि और संधन का चक्कर में पड़िएगा आपका चुनाव ये देश को बचाने की लड़ाई है संविधान को बचाने की लड़ाई है गरीबों के हक को बचाने की लड़ाई है और राहुल गांधी ने जो पांच न्याय की बात की है वो उस पांच न्याय को अगर लागू करना है जिसमें नारी न्याय है युवा न्याय है हमारा कृषक के लिए न्याय है मजदूर के लिए न्याय है और अंशीदारी न्याय की बात की गई है आप लोग माँ बहनों से मैं कहना चाहता हूँ आप लोगों को तो जानकर खुशी होगी तीनों तृणमूल आपको कहता है कि 500 सौ रूपये लक्खी भंडार दिया जाता है तो 500 सौ रूपये लक्खी भंडार के नाम पर आपको डराया जाता है कि अगर वोट नहीं दोगे तो लक्खी भंडार बंद हो जाएगा मैं आपसे कहता हूँ कि ये दिल्ली का वोट है ये बंगाल का वोट नहीं है आपका लक्षी भंडार भी रहेगा और दिल्ली में अगर आप लोगों के दुआ से आशीर्वाद से इंडिया जोट का सरकार बना राहुल गांधी का सरकार बना तो आप लोगों को महीने का साढ़े आठ हजार रूपया दिया जाएगा एक लाख रूपया एक लाख रूपया आपको सालाना मिलेगा एक साल में एक एक औरत को एक लाख रुपया साल में मिलेगा महीने का साढ़े आठ हजार रूपया आपको दिया जाएगा हमारे नौजवानों के लिए भी राहुल गांधी ने जो न्याय की बात की है कि मोदी सरकार ने 30 लाख नौकरी को बंद करके रखा हुआ है राहुल गांधी ने कहा है कि अगर हमारी सरकार बनती है तो पढ़े लिखे नौजवानों को 30 लाख रोजगार दिया जाएगा ये बात राहुल गांधी जी ने कही है किसानों के लिए आज आप जानते हैं कि हमारे देश में किसान हर घंटे किसान खुदकुशी कर रहा है नरेंद्र मोदी की सरकार में हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा किसानों ने अगर खुदकुशी की है किसी के दौर में तो वह नरेंद्र हड़कों पर उतरते हैं तो उस देश के ही किसान को देश के राजधानी में घुसने नहीं दिया जाता है उनके लिए सड़कों पर कीले ठोक दिया जाता है तार लगा दिया जाता है ताकि वो दिल्ली ना घुस सके आज उन्हीं किसानों के लिए राहुल गांधी जी ने कहा है कि हम एमएसपी का कानून बनाकर किसानों के लिए मिलाते ही आज ये सारी चीजें जो हाँ आज आपके सामने मैं बोल रहा हूं ये हमारे वोट को आप ये करते हैं तो बाम कांग्रेस वोट मिलकर यहाँ पर आपका उम्मीदवार जो खड़ा किया है आपके घर का बच्चा विक्टर आपके सामने आप लोग अगर यहाँ से एक वोट देकर आप लोग जिता कर भेजते हैं तो यकीन मानिए ये पांच न्याय जो लागू होगा वो हमारी माँ बहनों के घर तक पहुंचाने का काम मैं करूंगा हमारे यहाँ के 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 लिए জনপ্রতিনিধি তৈরি করে নির্বাচন হচ্ছে জনপ্রতিনিধি তৈরি করার জন্য বাম কংগ্রেসের পক্ষ থেকে জনপ্রতিনিধি হিসাবে আমাকে দাঁড় করানো হয়েছে কিন্তু বিজেপি এবং তৃণমূল যাদেরকে দাঁড় করিয়েছে তারা বিগত দিনেও প্রমাণ করেছেন তারা জনমত নিয়ে ব্যবসা করেছেন আর আগামী দিনে তারা ব্যবসা করার জন্যই রাজনীতিতে এসছেন তাই আমি বলেছি জনমত দিয়ে মানুষ জনপ্রতিনিধি তৈরি করে আর এই জনমত দিয়ে ব্যবসাদার তৈরি করা যায় না তাই আমার লড়াই ব্যবসাদার বনাম জনপ্রতিনিধি হচ্ছে আর নির্বাচন হচ্ছে জনপ্রতিনিধি জনপ্রতিনিধিদের জন্য তাই মানুষ জনপ্রতিনিধিকে বাছাই করবে ব্যবসাদারকে বাছাই করবে না এটা পরিষ্কার তাই ব্যবসাদারের বিরুদ্ধে কোনো লড়াই নয় আমাদের আজকে আপনাদের কাছে আমি একটা প্রশ্ন রাখতে চাই এই প্রশ্ন রেখে আমার বক্তব্য আপনাদের কাছে আমি শেষ করব আমার প্রশ্ন হচ্ছে আপনারা সবাই জানেন যে কিছুদিন আগে আমাদের বিজেপির প্রার্থী উনি কংগ্রেস থেকে জিতে তৃণমূলে গেছেন তারপরে আজকে আবার বিজেপিতে যোগদান করেছেন ঠিক সেই রকম ভাবে তৃণমূলের প্রার্থী হয়েছেন তিনি বিজেপি থেকে নির্বাচিত হয়েছিলেন রায়গঞ্জ লোকসভায় বিধানসভায় আজকে উনি আবার বিজেপিতে যোগদান করেছেন এরা যত তাড়াতাড়ি রং পাল্টাচ্ছেন আমার মনে হয় গিরগিটিও এত তারা তো এই রং পাল্টাতে পারে না তাই আমি জনগণের কাছে প্রশ্ন করতে চাই এই গিরগিটিদের পিছনে যারা ঝান্ডা নিয়ে নিজের রক্ত ছড়িয়ে নিজের ঘাম ছড়িয়ে দলটা করেন এই গিরগিটিরা যখন রং পাল্টায় তাতে এই গিরগিটিদের কিছু লাভ হচ্ছে কিন্তু এদের পিছনে যারা ঝান্ডা নিয়ে ঘুরে বেড়াচ্ছেন সেই তৃণমূলের ঝান্ডা নিয়ে ঘুরুন বা বিজেপি ঝান্ডা নিয়ে ঘুরুন সেই সাধারণ জনগণরা তার রক্ত ঝরিয়ে যখন এই গিরগিটিদের পিছনে সময় নষ্ট করছেন তারা কি পাচ্ছেন তাদের শুধু সময় নষ্ট হচ্ছে তাদের ভবিষ্যৎ নষ্ট হচ্ছে তাই আপনাদের কাছে সময় এসছে আগামী ছাব্বিশ তারিখ ইভিএম এ আপনার এক নম্বর বোতাম টিপে জবাব দেবেন তো জবাব দেবেন তো এটাই আপনাদের কাছে আমার প্রশ্ন কি আপনারা সবাই এক নম্বর বতম টিপে ছাব্বিশ তারিখে এই গিরগিটিদের বিরুদ্ধে জবাব দিয়ে প্রমাণ করবেন যে আমরা জনপ্রতিনিধি চাই যে জনগণের সেবা করবে যে জনগণের কথা বলবে যে জনগণের জন্য লড়াই করবে এই গিরগিটিদের জন্য ভোট হবে না